welcome back to my channel. So if you're new to this channel, hi, my name is Zilpi and I'll be really happy if you take out some time subscribe to my channel below. So अभी आज कौन सी डेट है 20 शायद से, हाँ आई गेस 20 डेट है आज. एंड अभी सुबह के 4 बजे, हम रात को नहीं व्लॉग कर रहे. आज सुबह के 4 बजे हम उठे, हम 3:30. एंड अभी हम कहीं तो घूमने जा रहे हैं जो एक वाटरफॉल प्लस लेक है. सो उसका नाम मैंने अभी पूछा, उसको नहीं पता. तो अभी हम वहाँ जा रहे हैं. तो अभी हम जैसे OTT आ जाते हैं यहाँ पे, उसके बिना कैसे मेरा वीडियो स्टार्ट हो सकता है. सो अभी हम जा रहे हैं, थोड़ी देर में हमारी कार आएगी, देन वी विल गो. सो आगे कैसा क्या होता है सब मैं आपको दिखाऊंगी. तब तक बाय, मिस मी. जा जा नहीं मत जा. गाइस, अभी हम थोड़ी सी देर पहले यहाँ पे पहुँचे झिल्पी वाटरफॉल पे. तो हम जब आया था बहुत अंधेरा था. मैंने ऐसे देखा कि मैं क्या शूट कर सकती हूँ, लेकिन मैं नहीं कर पाई. तो अभी हम लोग पहुँचे, अभी ऐसे थोड़ा उजाला हुआ तो अभी मैंने शूट किया. तो मैं अभी आपको व्यू दिखाऊँ, बहुत सुंदर व्यू है. वो देखो दीदी. बे यार कैसे पता चला? वहाँ पे किधर गया? वहाँ पे मैगी बन रही है. अभी के लिए बस इतना ही, बाय. असं काढलं, इतके शिव्या दिला तिला यार. परफ्यूम तिच्याकडे आहे, ती सांगून दे अशी बाहेर काढते. और फिर भी उनको समझा नहीं था हम क्यों से. राज तुला मला ब्लॉग मध्ये टाकून दे. वो मसाला फोड़ने के लिए तो क्या कर रही है भाई तू? छोड़ मत. उभा राहा. पकडणार आहे, क्या कर रहा तू? सरळ तुमच्या दोडावर येत होतं त्याच्या. मक्कर हाथ पे आ रहा है. मक्कर लाल लाल विनोश में ये मुंडी नीचे करो. ये बहुत ही, ये मेरी बॉटल ही है, प्राइवेट है. मेरे बाजू वाला पार्थ है, उसपे भी नहीं माइटी लिखा, उसपे भी माइटी लिखा हुआ है. दीदी माइटी.
सो अभी हम लोग ऐसे बहुत सारा गीला होके आ गए क्योंकि हम लोग वाटरफॉल में गए थे, जिसके फोटोज आपको पीछे मिलेंगे, दिख गए होंगे मतलब। सो हम लोग ऑलमोस्ट 2 आवर्स जैसे हम लोग ऐसे गीले हुए और अभी हम लोग वापस से कॉफ़ी पी रहे हैं। और सबको देखो बे यार, ऐसे मत देखो ना मेरे को। हाय दीदी। बाय। पानी में कर देता भाई, अच्छा तो मर जाती। मी वॉलेट तुझ्या बॅग मध्ये दिलं होतं कैसे डम लग रही हो, देखो ना। दीदी फास्ट।